Good morning, students. Today we are going to start part 2 of the chapter 7th chapter outcomes of democracy. पिछले वीडियो में हमने outcomes of democracy के बारे में पढ़ा. Main outcomes, social outcomes, political outcomes, economic outcomes, etc. We discussed about it. In this video, we will discuss the topic economic growth and development. You know that economic growth and development are interconnected. These are interconnected. क्योंकि अगर economic growth नहीं होता है तो development नहीं होगा. Development अगर होता है तो economic growth जो है वो जरूर होता है. It means these are interconnected and these are very important for any country's development. Economic growth. तो अब हम डिस्कस करेंगे कि डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक ग्रोथ कितना होता है. इफ वी कंपेयर डेमोक्रेसीज एंड नॉन डेमोक्रेसीज लाइक डिक्टेटरशिप, पर्टिकुलर डिक्टेटरशिप, तो हमें थोड़ा डिफरेंस दिखाई देगा. क्योंकि डेमोक्रेसीज में इकोनॉमिक ग्रोथ का जो रेट है वो उतना नहीं होता है कई बार जितना डिक्टेटरशिप में या अदर नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स में होता है. सो व्हाई दिस हैपेंस? बिकॉज If you want good governments from democracies, so it is not necessary that good governments will provide you better development. अगर कोई बहुत ही अच्छी सरकार है तो बहुत जरूरी नहीं कि वो अच्छा डेवलपमेंट कर पाएगी. क्यों? क्योंकि अच्छे डेवलपमेंट के लिए स्ट्रिक्ट डिसीजंस जरूरी होते हैं, राइट? और हार्ड स्टेप्स लेने जरूरी होते हैं. If the democracies take these kinds of strict actions, strict decisions, hard steps, then the people will not feel well and they will oppose the government. और उस condition में government को step back करना पड़ेगा और लोगों की जो wish है उसका ध्यान रखना पड़ेगा, उनकी जरूरतों का ध्यान रखना पड़ेगा. तो इसलिए कहीं ना कहीं national economic growth और development वो कहीं ना कहीं lagging behind हो जाता है democracy. तो यही हम डिस्कस करेंगे कि इकोनॉमिक आउटकम ऑफ डेमोक्रेसी, इकोनॉमिक आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी. इसको समझने के लिए सबसे जरूरी है कि हम इस कार्टून को देखें और फिर उसके बाद में एक टेबल को डिस्कस करेंगे जिसमें डेवलपमेंट जो है वो किसमें, डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप में कितना डिफरेंस है उसको हम डिस्कस करेंगे, राइट? तो आइए देखते हैं इस कार्टून को और इस टेबल को. दिस कार्टून इज शोविंग द ग्रेट डिस्पैरिटीज, बिग डिस्पैरिटीज बिटवीन द रिच एंड पुअर पीपल एंड हाउ द रिच पीपल गेटिंग बिग अमाउंट ऑफ मनी एंड द रिच गेट बफ. इकोनॉमिक ग्रोथ एंड इनकम डिस्ट्रीब्यूशन गेन्स बिटवीन 2000 एंड 2006. The position of the rich, middle and poor in this cartoon, you can see easily, you can identify that what is the condition of rich and what is the difference between the rich and poor people in this way. So the rich people, this is the position of rich people getting more and more. Middle people, their conditions also is not so good, and poor people are becoming poorer and poorer. So in this way, this cartoon is showing the disparities in means matters of the economic growth among the different countries. Now this is about economic outcomes of democracy. This cartoon is showing economic outcomes of democracy, that how poor people getting difficulties, and these tables are showing the different kinds of things regarding economic growth, comparison rates of economic growth for different countries. And this is particular about 1950 to 2000. 1950 and 2000, during these 50 years, this is the data of 50 years, that all democracies or democratic regimes, economic growth rate is 3.95%. Old dictatorial government 4.42%. It means better than democracies. But if we talk about poor countries under dictatorship, 4.34%, and poor countries under democracy, 4.28%. Here difference is less.
बट हेयर देर इज अ बिग डिफरेंस. सो इन दिस वे वी कैन कंक्लूड दैट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आर नॉट सो गुड इन इकोनॉमिक ग्रोथ, की यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इनका नहीं है. टेबल टू को अगर हम देखेंगे तो इनइक्वालिटी आपको दिखेगी इनकम इन सेलेक्टेड कंट्रीज. कुछ ही कंट्रीज की यहाँ पे इनकम है, जिसमें टॉप 20% साउथ अफ्रीका में 64.8 लोगों के पास, और बॉटम 20% जो है उनके पास 2.9%. यानी दिस इज द परसेंट शेयर ऑफ नेशनल इनकम. तो नेशनल इनकम में किसकी कितनी ज़्यादा मतलब शेयरिंग है वो इसमें दिखा रखा है. ब्राज़ील में 63.0 ये टॉप 20% का है, और 2.6 ये बॉटम 20% का है. रसिया 53.7% ये टॉप 20% का है, और 4.4 ये बॉटम 20% का है. इसी तरह से यूएसए में भी ग्रेट डिस्पैरिटीज़ हैं, यूनाइटेड किंगडम में भी हैं, और डेनमार्क में और हंगरी में भी हैं. तो इस तरह से हमने देखा कि दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन द डिक्टेटरशिप एंड democracy and inequality of income in selected countries regarding top 20% and bottom 20%. So this was the discussion about cartoon and this one. The next topic is reduction of inequality and poverty. जैसे हमने अभी बात की economic growth और development में और economic outcomes of democracy. So in this case we have discussed that economic growth is not up to the mark in comparison of dictatorship. In poor democracies it is slight good, but in old democracies if we compare with dictatorship it is not better than dictatorship. इसका मतलब ये हुआ कि democracies तो सिर्फ गरीब countries में ही या poor countries में ही applicable है, या वहीं पर अच्छी हो सकती हैं, लेकिन ये गलत होता है. क्यों होता है? इसके लिए हम देखते हैं कि reduction of inequality and poverty में democracy कितनी successful है. बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट द आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, तो हमें यह पता होना चाहिए कि डेमोक्रेसी कहां तक सक्सेसफुल हो पाई है, कौन कौन से आउटकम्स हमारे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग होते हैं. राइट, इफ यू टॉक अबाउट सोशल आउटकम्स, ब्रिंगिंग द सोशल इक्वेलिटी, राइट, इन द सेम वे पोलिटिकल आउटकम्स, ब्रिंगिंग political equality. It means all the people are free to fight election. They can choose their government. They can elect their representatives, cast their vote. They can form the political parties. They can criticize the government. All kinds of these political equalities are there among the citizens of the country. लेकिन अगर हम democracy में अगर हम economic outcomes को देखें, economic outcomes को देखें, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि डेमोक्रेसीज में या तो बहुत ज्यादा अमीर लोग होते हैं या फिर बहुत ज्यादा गरीब लोग होते हैं. तो देयर इज अ बिग डिफरेंस, राइट, देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन पुअर एंड द रिच पीपल, और उनकी कंडीशन में डिफरेंसेस जो है वो बढ़ते जाते हैं. ऐसा क्यों होता है? बिकॉज इट ब्रिंगिंग द आउटकम्स इनइक्वालिटी. अब बात आती है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज आर एग्जिस्टिंग इन डेमोक्रेसी, तो क्यों होता है ऐसा? अगर डेमोक्रेसीज में इनइक्वालिटीज हैं, इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज हैं, तो ऐसा क्यों है या पॉवर्टी बनी हुई है? इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज आर देयर इन डेमोक्रेसीज एंड ड्यू टू विच पॉवर्टी इज ऑल्सो देयर. गरीबी बहुत ज्यादा होती है, और जो आर्थिक असमानता है जिसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज बोलते हैं, वो भी डेमोक्रेसीज में होती है. तो व्हाई डेमोक्रेसीज फेल्ड टू रिमूव दीज इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज फ्रॉम द कंट्रीज. ऐसा क्यों होता है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज मिलती हैं? कोई बहुत ज्यादा गरीब होता है, कोई बहुत ही ज्यादा अमीर होता है, तो दीज आर द इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. इंडिया में अगर कोई इंडस्ट्रियल फैमिली है तो वहीं पे झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोग हैं, ऐसे भी लोग हैं जिनके पास मतलब स्लम एरिया में रहने लायक भी उनके पास स्टेटस नहीं होता है. तो ऐसी कंडीशन में आप कैसे कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी अच्छी गवर्नमेंट है? हाउ कैन यू से दैट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स आर फुलफिलिंग अवर ऑल the needs and requirements and according to our expectations they are working, right? तो इसलिए इसमें सबसे important चीज है कि social और political equality तो maintain होगी. social outcomes और political outcomes में democracy is passed, लेकिन economic inequalities को remove करने में democracy जो है वो पूरी तरह से fail हो गई है, right? तो इसको हम कैसे समझ सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है? It is happening only because of
इक्वल अपॉर्चुनिटीज, इक्वल अपॉर्चुनिटीज. सो इट हैपन्स ओनली ड्यू टू इक्वल अपॉर्चुनिटीज, क्योंकि डेमोक्रेसीज में सबको बराबर अधिकार मिलता है और समान अवसर मिलता है. इट इज नोन एज इक्वल अपॉर्चुनिटीज. इफ ऑल द पीपल हैव द इक्वल अपॉर्चुनिटीज, सो ओनली दोज पीपल हु आर स्ट्रोंगर, राइट, दे कैन टेक द बेनिफिट ऑफ इक्वल अपॉर्चुनिटी. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप 10 लोगों को दौड़ने के लिए बोलते हैं और 10 लोगों में से 2 लोग ऐसे हैं जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है या फिर इनकेपेबल है, यानी कि वो कहीं ना कहीं दौड़ अच्छे से नहीं दौड़ सकते हैं, लेकिन आपने 10 लोगों को अवसर दे दिया समान कि भाई आप दौड़ सकते हो, लेकिन उनमें से 2 लोग अच्छे से नहीं दौड़ पाएंगे, वो पीछे रह जाएंगे. तो सेम हैपन्स इन द सोसाइटी अकॉर्डिंग टू द इकोनॉमिक मींस ग्रोथ. तो इसमें इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज होती है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल चांस मिल गया, लेकिन जिनके पास पहले से पैसा है या जिनके पास ज्यादा कैपेबिलिटी है वो लोग आगे निकल जाएंगे, बाकी लोग पीछे रह जाएंगे. इस तरह से आपने सबको समान अवसर देकर असमानताएं क्रिएट कर दी. तो ऑल द पीपल हैव द इक्वल अपॉर्चुनिटीज, इक्वालिटी हैज बीन मेंटेन्ड इन द सोसाइटी, बट दिस इक्वल फ्रीडम, दिस इक्वालिटी हैज क्रिएटेड इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि समानता ही असमानता को यहाँ पे क्रिएट कर रही है डेमोक्रेसीज में. इक्वल अपॉर्चुनिटीज ही, इक्वल फ्रीडम ही इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को जनरेट कर रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं. सो दिस इज अबाउट द इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. अगर आपके सामने क्वेश्चन आता है कि वाई इन द डेमोक्रेसीज इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज एग्जिस्टिंग, तो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज जो है वो डेमोक्रेसीज में क्यों होती है, तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है. जिस स्टेटमेंट में ये कॉन्सेप्ट आपको मिले कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज या इक्वल फ्रीडम या फ्रीडम इक्वालिटी, तो ये आप इसमें बता सकते हैं कि दिस इज द करेक्ट रीजन फॉर दिस. गेटिंग माई पॉइंट? तो ये था रिडक्शन ऑफ इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. इसमें डेमोक्रेसी फेल है, क्यों है और कितनी फेल है ये भी हम इसमें देख सकते हैं कि हाउ मच, राइट. तो अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ. द नेक्स्ट टॉपिक इज अकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी. दिस इज द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, अकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अकोमोडेशन? अकोमोडेशन का मतलब होता है गेटिंग टुगेदर ऑल द पीपल, ऑल द सिटीजन्स ऑफ द कंट्री इन स्पाइट ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ डाइवर्सिटीज. सोशल डाइवर्सिटी का मतलब होता है कि सोसाइटी में अलग अलग तरह के डिफरेंट डिफरेंट पीपल होना. इट मीन्स समबडी बिलोंग्स टू कास्टेज, डिफरेंट कास्टेज, रिलीजन्स, लैंग्वेजेस, कल्चर्स, कास्ट एंड रेसेस एटसेट्रा. तो इस तरह से जब सोसाइटी में अलग अलग तरह के लोग होते हैं तो उसे कहते हैं सोशल डाइवर्सिटी. क्लियर? सो दिस सोशल डाइवर्सिटी इज ओनली अकोमोडेटेड इन द डेमोक्रेटिक सिस्टम्स. दुनिया में सबसे अच्छी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है उसे क्यों मानते हैं? Why the democratic governments are considered the best kinds of government? Because democratic governments accommodate social diversity. Social diversity यानी कि social differences को सबसे ज्यादा accommodate करने का जो काम है वो democratic government ही कर सकती है, non-democratic government नहीं कर सकती. If you take example of various kinds of non-democratic governments, in Pakistan it was non-democratic government before 2008. So all the social diversities were not accommodated. In Germany during the reign of Hitler, it was non-democratic government, it was dictatorship. So all the people were not accommodated. Only the German Aryans were provided with the facilities and rest of the people were facing the problems. इसी तरह से अगर हम बेल्जियम और श्रीलंका का एग्जाम्पल लें तो बेल्जियम में डेमोक्रेटिक जो बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं उनको फॉलो करते हुए पावर को शेयर किया गया, लेकिन श्रीलंका में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने के बावजूद, इट मीन्स इन स्पाइट ऑफ द डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एग्जिस्टिंग इन द कंट्री, द पीपल वर नॉट हैप्पी. मीन्स वन ग्रुप ऑफ द सोसाइटी वॉज नॉट हैप्पी विद द गवर्नमेंट. क्यों? क्योंकि उसने बेसिक प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं किया. तो इसलिए डेमोक्रेसी ही है जो पूरी दुनिया में एक ऐसी गवर्नमेंट होती है जो सोशल डाइवर्सिटीज को अपनी कंट्री में अच्छे से अकोमोडेट कर सकती है, मतलब अलग अलग तरह के लोगों को एक ही कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में, एक ही तरह के लॉज में वो कंट्री में सबको खुश रख सकती है. यही
डेमोक्रेसी है और इसी को कहते हैं कि डेमोक्रेटिक सिस्टम कैन अकोमोडेट ऑल द सोशल डाइवर्सिटीज। नाउ विल डिस्कस सम पॉइंट्स रिगार्डिंग दिस टॉपिक। पहला पॉइंट है, डू डेमोक्रेसीज लीड टू पीसफुल एंड हार्मोनियस लाइफ अमंग सिटीजंस? यस डेफिनेटली, क्योंकि डेमोक्रेसी क्या करती है, डेमोक्रेसी प्रोवाइड्स द इक्वालिटी एंड फ्रीडम टू द सिटीजंस एंड ऑल द फैसिलिटीज टू द सिटीजंस। बेसिक रिक्वायरमेंट्स आर कंसिडर्ड वेरी नेसेसरी टू बी फुलफिल्ड इन अ डेमोक्रेटिक सिस्टम ओनली, राइट? तो इसलिए क्या होता है, इसमें पीसफुल और हार्मोनियस लाइफ जो है वो सिटीजंस को प्रोवाइड की जाती है। इसके बाद आते हैं, नो सोसाइटी कैन फुल्ली एंड परमानेंटली रिसोल्व कॉन्फ्लिक्ट्स अमंग डिफरेंट ग्रुप्स इफ इफ द नीड्स एंड रिक्वायरमेंट्स ऑफ वन ग्रुप आर नॉट फुलफिल्ड बाय द डेमोक्रेटिक सिस्टम, दे स्टार्ट टू ब्लेम ऑन डेमोक्रेसी। वो डेमोक्रेसी को कोसना शुरू कर देते हैं कि डेमोक्रेसी इज वेरी बैड, इट इज नॉट गुड, राइट? द डिमांड्स आर नॉट फुलफिल्ड, रिक्वायरमेंट्स आर नॉट फुलफिल्ड। लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? इट इज नॉट ट्रू। Why? Because कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं है जो सबकी डिमांड पूरी कर सके। तो नो सोसाइटी इज देयर दैट कैन फुलफिल एंड फुल्ली परमानेंटली रिसोल्व कॉन्फ्लिक्ट्स अमंग डिफरेंट ग्रुप्स। कोई ना कोई ग्रुप तो ऐसा होगा जिसकी डिमांड रह सकती है। तो डेमोक्रेसी जो है वो क्या करती है, डेमोक्रेसी इज ट्राइंग टू रिसोल्व ऑल द कॉन्फ्लिक्ट्स अमंग द डिफरेंट ग्रुप्स। इट ऑलवेज ट्राइज टू प्रोवाइड ऑल द फैसिलिटीज टू द पीपल। लेकिन अगर किसी एक या दो ग्रुप्स की डिमांड फुलफिल नहीं हो पाई है तो वी हैव टू गिव अ चांस टू डेमोक्रेसी टू फुलफिल दैम इन द नेक्स्ट टाइम। क्लियर? इस तरह से, क्योंकि क्या होता है कि डेमोक्रेसीज में लोग जो है वो क्वेश्चन मार्क उठाते रहते हैं। तो अगला टॉपिक हमारा है, एग्जामिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एक एक डिमांड होती है, डेमोक्रेसी जो है उसको फुलफिल कर देती है और उसको जो है सेटिस्फाई कर देती है एक पर्टिकुलर ग्रुप को। देन द नेक्स्ट ग्रुप मींस विल बी रेजिंग द नेक्स्ट डिमांड, तो डेमोक्रेसी उसको भी फुलफिल करने की कोशिश करती है। इसी सीरीज में अगर कोई ग्रुप ऐसा बच गया जिसकी डिमांड या नीड जो है वो पूरी नहीं हुई, तो वो क्या करेंगे, डेमोक्रेसी को कोसना शुरू कर देंगे और उसको ब्लेम करना शुरू कर देंगे। तो इसमें ये होता है कि डेमोक्रेसी अच्छी है या बुरी है, ये हमेशा क्वेश्चन बना रहता है। तो इसलिए कहते हैं कि एग्जामिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। कोई ऐसा पॉइंट नहीं आया, और जो है अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं 1950 से 2000 के बीच में, जैसे हमने डिस्कस किया कि इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है वो डेमोक्रेसीज में बहुत अच्छे नहीं रहे, तो कोई भी ऐसा टाइम नहीं आया आज तक जब ये कहा जाए यूनिवर्सली लेवल पे ये बोला जाए कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, देर आर नो डेफिशिएंसीज, नो ड्रॉबैक्स आर देयर इन डेमोक्रेसीज। तो कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं आया। इसका मतलब ये है कि आज भी डेमोक्रेसी का टेस्ट चल रहा है, इसका एग्जाम चल रहा है कि डेमोक्रेसी कितनी सही है कितनी गलत है। तो एग्जामिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। नेक्स्ट वन इज, जब आप अकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटीज की बात करते हैं तो वी हैव टू कीप टू पॉइंट्स इन माइंड टू अंडरस्टैंड बेटर द अकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटीज इन डेमोक्रेसीज। ये दो पॉइंट बड़े नेसेसरी है, क्या जरूरी है समझना डेमोक्रेसीज के अंदर, कब ऐसा लगेगा कि सोशल डाइवर्सिटीज आर अकोमोडेटेड इन डेमोक्रेटिक सिस्टम। पहला पॉइंट है, डेमोक्रेसी इज नॉट सिंपली रूल बाय मेजोरिटी ओपिनियन, राइट? ये सिर्फ मेजोरिटी ओपिनियन का रूल नहीं है, डेमोक्रेसी में माइनॉरिटी के भी जो है क्वेश्चंस को ध्यान में रखा जाता है, माइनॉरिटीज के भी प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखा जाता है। ओनली मेजोरिटी ओपिनियन का रूल नहीं है कि एक मेजोरिटी ग्रुप ये कह देगा कि ये चीज सही है तो उसी को सही मान लिया जाए, इट इज नॉट पॉसिबल इन डेमोक्रेटिक सिस्टम। ये समझना जरूरी है। तो अकोमोडेशन तभी होगा, अकोमोडेशन का मतलब सोशल डाइवर्सिटीज में कोई मेजोरिटी में है, वन रिलीजन कैन बी इन मेजोरिटी, एक धर्म के लोग मेजोरिटी में हो सकते हैं, दूसरे धर्म के लोग माइनॉरिटी में हो सकते हैं। तो अगर ओपिनियन की बात करेंगे तो डेफिनेटली मेजोरिटी ओपिनियन किसका होगा, एक पर्टिकुलर धर्म का मेजोरिटी ओपिनियन होगा। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ जो सरकार है वो मेजोरिटी ओपिनियन की नहीं है, ओपिनियन तो माइनॉरिटी का भी सुना जाएगा, तभी होगा सोशल डाइवर्सिटीज का अकोमोडेशन डेमोक्रेसी में। पहली चीज ये हमने बता दी। दूसरा पॉइंट है रूल बाय मेजोरिटी। रूल बाय मेजोरिटी क्या होती है, डेमोक्रेसी को क्या कहते हैं, रूल ऑफ मेजोरिटी कहते हैं, ठीक है, या मेजोरिटी रूल कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें ज्यादा लोग जिस तरफ जाएंगे, ज्यादा सीटें जो जीतेगा, जिसकी ज्यादा वोट आएंगी वही विनर होता है, उसी की सरकारें बनती हैं। तो रूल ऑफ मेजोरिटी ये आ गया, रूल बाय मेजोरिटी डज नॉट बिकम रूल बाय मेजोरिटी
कम्युनिटी, ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा डेमोक्रेटिक सिस्टम में कि जो मेजोरिटी का रूल है वो कम्युनिटी का रूल नहीं होना चाहिए, राइट? रूल बाय मेजोरिटी शुड नॉट बिकम द मेजोरिटी कम्युनिटी, रूल ऑफ मेजोरिटी कम्युनिटी। यहां पे मतलब ये हो गया कि ज्यादा वोट आई तो जीत गया, ज्यादा सीट आई तो सरकार बन गई, लेकिन ये जो सरकार बनी ये मेजोरिटी से बनी, लेकिन ये मेजोरिटी कम्युनिटी बेस्ड नहीं होनी चाहिए। गेटिंग माय पॉइंट? कम्युनिटी बेस्ड नहीं होनी चाहिए कि ये कोई सरकार एक पर्टिकुलर रिलीजन की है, एक पर्टिकुलर धर्म की सरकार है, या पर्टिकुलर कास्ट के लोगों की सरकार है, या पर्टिकुलर लैंग्वेज पीपल की सरकार है, जैसे श्रीलंका में सिंगली लैंग्वेज पीपल मेड द गवर्नमेंट, राइट? एंड देन दे डिस्क्रिमिनेटेड विद द तमिल स्पीकिंग पीपल। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो जो सोशल डाइवर्सिटीज हैं दे कैन नॉट बी अकोमोडेटेड इन डेमोक्रेटिक सिस्टम। तो ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। लास्ट एंड फाइनल टॉपिक आता है डिग्निटी एंड फ्रीडम ऑफ सिटीजंस। लेट्स डिस्कस दैट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक इज डिग्निटी एंड फ्रीडम ऑफ द सिटीजंस। अब डेमोक्रेटिक जो सिस्टम होता है, हमने काफी सारी मेरिट्स इसकी देखी है कि व्हाट आर द मेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी, व्हाई डू वी अडॉप्ट डेमोक्रेसी, एंड व्हाई इट इज कंसिडर्ड द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और बेटर देन अदर काइंड्स ऑफ गवर्नमेंट। इसमें से एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, दैट डिग्निटी एंड फ्रीडम ऑफ द सिटीजंस। ओनली इट इज द डेमोक्रेसी वेयर ऑल द सिटीजंस हैव द डिग्निटी एंड फ्रीडम, कि सभी सिटीजंस को डिग्निटी और फ्रीडम मिलता है। और ये कैसे आपको पता लगता है? बिकॉज इन डेमोक्रेसी राइट्स आर प्रोवाइडेड टू सिटीजंस, लाइक इक्वालिटी, कि सभी लोग इक्वल समझे जाते हैं, किसी बेस पे किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता है, डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाता है। ऑल द सिटीजंस हैव फ्रीडम, चाहे वो पॉलिटिकल फ्रीडम है, सोशल फ्रीडम है, या किसी भी तरह की इकोनॉमिक फ्रीडम है, फॉर अर्निंग लिवलीहुड कोई भी फ्रीडम है, तो ऑल आर कंसिडर्ड इक्वल। और इसी तरह से इक्वालिटी के साथ साथ सबको फ्रीडम मिलती है। एंड द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग, पॉलिटिकल फ्रीडम इज देयर, पॉलिटिकल इक्वालिटी इज देयर, बोथ ऑफ द थिंग्स आर इन पॉलिटिकल मैनर्स। तो डिग्निटी एंड फ्रीडम जो है इट इज प्रोवाइडेड टू ऑल द सिटीजंस। और जो सिटीजंस की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, दीज एक्सपेक्टेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है दैट इज इलेक्टेड बाय द पीपल एंड इलेक्टेड बाय द सिटीजंस, सो द पावर्स आर कंसेंट्रेटेड इन द सिटीजंस। तो जहां पे पावर्स का कंसेंट्रेशन होता है वहां पे पावर को मतलब जो है उसको रेगुलेट किया जाता है, इसलिए सिटीजंस में फ्रीडम और डिग्निटी उनको प्रोवाइड की जाती है। सो इन दिस वे वी हैव डिस्कस दैट डिग्निटी एंड फ्रीडम ऑफ द सिटीजंस इज प्रोवाइडेड इन डेमोक्रेटिक सिस्टम। ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट था समझने के लिए कि डेमोक्रेसी ही है जिसमें सभी लोगों को समान जो है आजादी, फ्रीडम दी जाती है और उनको सम्मान मिलता है। डिग्निटी मतलब होता है सम्मान मिलना, तो सेल्फ डिग्निटी भी आती है उसके अंदर, इंडिविजुअल डिग्निटी आती है। सो दैट इज प्रोवाइडेड इन डेमोक्रेटिक सिस्टम। नाउ लेट्स सी दिस कार्टून एंड विल डिस्कस दिस कार्टून अबाउट रोजा पार्क्स स्टिल इंस्पायर्स। सो नाउ सी दिस कार्टून रोजा पार्क्स, यू कैन सी इन दिस पिक्चर रोजा पार्क्स स्टिल इंस्पायर्स। She fought against inequality on the basis of color in America. So the above cartoon and graph illustrate a point made in this section, dignity and freedom of the citizens. So you have to underline the sentences from the section which connect to the cartoon or graph. You can do yourself this work. Belief in the efficacy of vote is placed above the calculus of utility. For example, South Asia 65%. Those who say that their vote makes a difference. Bangladesh 66% people are saying, in India 67%, Nepal 75%, Pakistan very less 50% only, in Sri Lanka 65%. So in this way, this source is from SDSA. As we already have discussed about SDSA, ki state of democracy in South Asia. Ye Oxford University Press 2007 mein published hua tha. तो रोजा पार्क्स में हम डिस्कस कर रहे थे रोजा पार्क्स के बारे में। द फुल नेम ऑफ रोजा पार्क्स वॉज रोजा लुइस मैकोले पार्क्स। शी वॉज बॉर्न ऑन 4 February 1913 एंड डाइड ऑन 24 October 2005। शी वॉज अमेरिकन एक्टिविस्ट इन द सिविल राइट्स मूवमेंट, बेस्ट नोन फॉर हर पिवोटल रोल इन द मोंटगोमरी बस बॉयकॉट, राइट? तो ये जो इंसिडेंट थी, सीट पे बैठी हुई दिखाई दे रही है एक बस में, तो दिस वाज द इंसिडेंट ऑफ 1st December
1 दिसंबर 1955 ड्यूरिंग द सिविल राइट्स मूवमेंट। ये सिविल राइट्स मूवमेंट क्या था? सिविल राइट्स मूवमेंट अमेरिका में ब्लैक पीपल ने जो स्टार्ट किया था ये इक्वालिटी के लिए, कि जो वाइट पीपल जो है उनको डिस्क्रिमिनेट करते हैं, गवर्नमेंट डिस्क्रिमिनेट करती है, तो उसको ख़त्म करने के लिए सिविल राइट्स मूवमेंट चला था। तो एक बस में जो है पार्क्स रिजेक्टेड बस ड्राइवर जेम्स एफ ब्लेक्स ऑर्डर टू रिलिंक्विश हर सीट इन द कलर्ड सेक्शन, कि बोला कि ये वाइट पीपल के लिए सीट है इसलिए आप इसको छोड़ दो। बट रोजा पार्क्स रिफ्यूज टू डू सो, और इस तरह से वाइट पैसेंजर के लिए उसने सीट छोड़ने से मना कर दिया। और ये एक तरह से सिविल राइट्स मूवमेंट या वहाँ पे जो ब्लैक पावर मूवमेंट था उसकी एक तरह से शुरुआत थी। सो पार्क्स वॉज नॉट द फर्स्ट पर्सन टू रजिस्ट बस सेग्रीगेशन बट द नेशनल एसोसिएशन फॉर द एडवांसमेंट ऑफ कलर्ड पीपल, जिसको हम NAACP बोलते हैं। तो इस तरह से मूवमेंट की शुरुआत हुई थी। रोजा पार्क्स स्टिल इंस्पायर्स, इट मीन्स शी वॉज द सिंबल ऑफ, स्टिल शी इज द सिंबल ऑफ इक्वेलिटी, मीन्स दोज पीपल हु आर फाइटिंग फॉर equality, especially women. So dear students, in this way we have completed this chapter. To understand this chapter, again you have to watch the videos. With the help of the previous videos you can understand this chapter better and read from the textbook. Thank you, have a nice day.